है मेरे परमात्मा, मैं साक्षी देता हूँ। है मेरे परमात्मा, मैं साक्षी देता हूँ कि तुझे पहचानने और तेरी ही पूजा के लिए तूने मुझे उत्पन्न किया है। तूने मुझे उत्पन्न किया है, हे मेरे परमात्मा, मैं साक्षी देता हूँ कि तुझे पहचानने पर तेरी ही पूजा के लिए तूने मुझे उत्पन्न किया है। तूने मुझे उत्पन्न किया। Most respected parents and dear children, today you have come here to receive the result of your children, of the work, the hard work your children have done during past 1 year. But at the same time, we are also having a divine seminar. Why we are having a divine seminar? Man has three realities of life, and this is, the man is a material being, man is a human being, and man is a divine being. He needs a balanced education of all the three realities of life. The result that will be given to you will indicate the marks in English, mathematics or other subjects, how much the child has learned English or mathematics or science or whatever it is. But the question is, this is only one part of life, that is material education. There are no marks allotted to a child for human education, and no marks are allotted to a child for divine education. Whereas he needs a balanced development of all the three realities of life right from the childhood. He needs a material education, good material education, that means good education of mathematics, science, physics, chemistry, whatever is the subject he is studying, he needs good education of the subjects for which he is prepared. But at the same time, he needs a human education. He is a part of a family. Family is a miniature form of society. A family is composed of mother, father, grandparents, brothers, sisters. And the family, he is a part of the family. He is a member of the family. He is a member of the miniature form of society. And when the society expands, extended, it becomes an extended family. The whole globe is an extended family. The child should also know right from the childhood that he is a part of the family, the miniature form of society, that is the family at home, but he is also the part of the human society, that is the human society of the globe. And third thing, he has a soul within, and so long the soul is with us, our eyes can see, our ears can listen, our tongue can speak, our mouth is eating, hands are moving, mind is working, but as soon as God takes away the soul, then our eyes will not see, ears will not listen, tongue will not speak, mouth will not eat, hands will not move, and everything will come to stand still, and the family members will take him away, either burn him or bury him. So therefore, it is also important for the parents and the teachers to tell the child right from the childhood that he is a part,
He has a soul within, and the soul is a part of the soul of Almighty God. Almighty God is the creator of all of us. For our benefit, He has sent many good teachings through Bhagavad Gita, through Holy Tripitaka, through Holy Bible, through Quran Sharif, through Guru Granth Sahib, through Kitab-e-Javed. Many holy books have come from one God, because God is only one. So it is very important the teachings that are given in these holy books should be taught to the child, because they are all from God, all from one God, the teachings of God. In fact, this is the purpose of life, to know God and to love Him. This is our school prayer also. The prayer says, I bear witness of my God, that Thou hast created me to know Thee and to worship Thee. O God, You have created me for two things. To know Thee, that means to know You, know Your teachings, and to worship Thee, that means to obey Thee. Obey the teachings. There are only two things for which God has created man. God has created all of us for two things. Number one, that we know His teachings, and number two, we obey His teachings. He has sent His teachings from time to time, from age to age, from place to place, and He is the only one who has sent all these holy teachings. All these teachings have come from one God. They are for the whole of humanity. People are fighting in the name of religion out of ignorance. Right from the childhood, we should fill in our minds that God is one, religion is one, man is one. So therefore, we have seen that there was a prayer, there was an all-religion prayer. All the religions at one place. Ek hi chhat ke niche ho, ab sab dharmon ki prarthana. Main aapko thoda sa इस चित्र के माध्यम से बताना चाहूंगा. हियर इज अ चाइल्ड हु सेज आई एम अ मेटल बीइंग, आई एम अ ह्यूमन बीइंग, आई एम अ डिवाइन बीइंग, गिव मी द बेस्ट ऑफ मटेरियल एजुकेशन सो दैट इन लेटर लाइफ आई कैन अर्न माय लाइवलीहुड, गिव मी द बेस्ट ऑफ एजुकेशन ऑफ मैथमेटिक्स, साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, language, literature, humanities, social science, languages, and computer science, whatever is the subject, give me the best of education. But at the same time, the child says, I am a part of the human society. I am a part of the family. And then when family is extended, it becomes a global family. The whole globe is my family. So give me the education of the human society of which I am a member of. And third thing is, he says, I have give me the divine education. That means I have a soul within, and what are the teachings of the creator of my soul? These are the teachings of God. Here is a symbol of God. We have just shown the symbol. In fact, God has no symbol. God has no place where He lives. He lives in our heart. But here is a child who is sitting in a school. The child should be made a total quality person by connecting him to God. The child cannot be connected to God directly. It is through the manifestations of God. 5,000 years ago, God sent Bhagavad Gita, the teaching of Bhagavad Gita, to the pure soul of Krishna. Krishna ki atma mein ye divya gyan aaya. Gita ka. Jisme tha, न्यायार्थ अपने बंधु को भी दंड देना धर्म है. 2,500 वर्ष पूर्व दिव्य लोक से त्रिपिटक का ज्ञान बुद्ध की आत्मा में आया, जिस पर समता, ऑल आर इक्वल इन द साइट ऑफ गॉड. 2,000 वर्ष पूर्व यीशु मसीह की आत्मा में दिव्य ज्ञान परमात्मा ने भेजा बाइबल का, जिसमें लिखा था इस पृथ्वी का साम्राज्य उनका होगा जिनका जीवन करुणामय दयामय हुए. 1400 वर्ष पूर्व होली कुरान शरीफ में दिव्य ज्ञान आया भाईचारे का, एक खुदा के बंदे हैं, खुदा रब्बुल आलमीन है,
इस धरती गर्भ है, सारी सृष्टि को बनाने वाला एक अल्लाह है, उसी की संतान है सब और भाई भाई है। तो ये कुरान शरीफ का संदेश ब्रदरहुड भाईचारे का है। और आज से 550 वर्ष पूर्व गुरु नानक देव जी की आत्मा में गुरु ग्रंथ साहब का ज्ञान आया, जिसमें था त्याग की शिक्षा दी थी। सच्चा सौदा बताया उन्होंने त्याग को। और 200 वर्ष पूर्व किताब एकदश का ज्ञान बाहुल्ला की आत्मा में आया। इनकी शिक्षा थी हृदय की एकता, माई गॉड यूनाइट द हार्ट्स दाई सर्वेंट्स आई रिवील टू देम ए ग्रेट पर्पस। हे मेरे परमेश्वर, तू सबके हृदयों को मिलाकर एक कर दे। पति और पत्नी के हृदय एक हो, माता पिता, पिता पुत्र, भाई बहन, दादा दादी, परिवार में जितने सदस्य हैं सबके हृदय पवित्र हो और एक हो जाए। तो उन्होंने कहा कि संसार भर में जितने भी परिवार हैं सबके हृदय एक हो जाए, हर परिवार में स्वर्ग आ जाएगा, सुख आएगा, शांति आएगी। तो उन्होंने कहा कि एकता आज के युग के लिए सबसे आवश्यक चीज है। उन्होंने कहा कि मोहल्ले में, नगर में, गांव में सारे लोगों के हृदय मिलकर एक हो जाए तो गांव में, नगर में, मोहल्ले में स्वर्ग आ जाए। प्रांत में, देश में, दुनिया में सबके हृदय मिलकर एक हो जाए तो सारी दुनिया स्वर्ग बन जाए। तो उन्होंने कहा कि आज के युग की आवश्यकता एकता है। इससे पहले, कृष्ण के भी पहले, भगवान राम का आगमन हुआ 7,500 वर्ष पूर्व, उनके ऊपर, उनकी शिक्षाओं पर तुलसीदास जी ने 500 वर्ष पूर्व उनका जन्म हुआ तो तुलसीकृत रामायण लिखी। इसमें राम की शिक्षाओं पर लिखा है। राम का जीवन मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कहलाए। उन्होंने मानव जीवन को मर्यादित किया। उन्होंने कहा कि दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज्य कर काहुने व्यापा। तो रामचंद्र जी ने कोई जादू की छड़ी नहीं घुमाई सब दुख दूर करने के लिए। रामचंद्र जी ने तो मर्यादा का स्वयं पालन किया, पिता के वचन की मर्यादा के पालन के लिए 14 वर्ष के लिए तकलीफें झेली, कष्ट उठाए। उन्होंने एक मर्यादित जीवन व्यतीत किया, मर्यादित भोजन, मर्यादित विश्राम, मर्यादित आचरण, मर्यादित सोच, मर्यादित सब कुछ उनका मर्यादित था। और जब मर्यादित हो गया तो लोगों ने उनके जीवन से प्रेरणा लेकर लोगों के जीवन मर्यादित हो गए। और जब लोग मर्यादित हो गए, मर्यादित सोच, मर्यादित चिंतन, मर्यादित दृष्टिकोण, मर्यादित आचरण, मर्यादित भोजन करने लगे, मर्यादित विश्राम, तो दुख कहाँ रहेंगे। तो दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज्य कर काहुन व्यापार, इसके मानिए है कि राम का राज्य के मानी क्या है, राम की शिक्षाओं पर जो चले। और राम की शिक्षा क्या है, मानव जीवन मर्यादित हो, तो मर्यादा पर जब चलेंगे तो हमारा जीवन सुखी होगा, सारे दुख दूर हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए कोई जादू टोना नहीं है, ये मर्यादा का पालन है। परमात्मा की जो आज्ञाएं हैं उनको जानना और उनका पालन करना, इसके लिए मनुष्य का जन्म हुआ है। आप उसके बाद आप देखें 5,000 वर्ष पूर्व दिव्य ज्ञान भगवत गीता का, यह किताब भगवत गीता की आपके सामने है। तो ये दिव्य ज्ञान कृष्ण की पवित्र आत्मा में 5,000 वर्ष पूर्व दिव्य लोक से आया। इसमें था ये कृष्ण जी ने गीता नहीं लिखी, व्यास जी, महर्षि व्यास पवित्र आत्मा थे और जो उनकी आत्मा में वाइब्रेशंस आने लगे दिव्य लोक से कि धरती का कोई प्राणी परमात्मा से प्रश्न कर रहा है और परमात्मा उत्तर दे रहे हैं, तो वो लिपिबद्ध करते गए, लिखते चले गए, तो ये गीता तैयार हुई। तो गीता व्यास जी ने लिखी है, कृष्ण जी ने नहीं लिखी। दूसरी बात यह है कि गीता में कहीं भी कृष्ण का नाम नहीं है ऊपर से नीचे तक। ये भगवत वाणी है, भगवान की वाणी है, कृष्ण की वाणी नहीं है। ये कोई वाणियां जितनी भी हैं, चाहे ये हो, चाहे ये जो त्रिपिटक हो, चाहे होली बाइबल हो, या कुरान हो, या गुरु ग्रंथ साहब हो, किताब एकदश हो, ये किताबें इन अवतारों की लिखी नहीं है, न इनका ज्ञान है, ये तो परमात्मा का ज्ञान है जो इनको प्राप्त हुआ है। और परमात्मा एक है, एक ही परमात्मा से ये दिव्य ज्ञान आया है, जिसके लिए रामायण में लिखा है कि जब जब होय
धर्म की हानि, बाढ़ है असुर अधम अभिमानी, तो तब तब प्रभु एक ही प्रभु है, तब तब प्रभु धरि विविध शरीरा हर ही कृपा नित सज्जन पीरा, तो वो परमात्मा सज्जनों की पीर को हरने के लिए, सज्जनों के दुख को हरने के लिए युग युग में विविध रूप में आएगा, कभी राम के रूप में, कभी कृष्ण के रूप में, कभी बुद्ध के रूप में, कभी नानक के रूप में, कभी महावीर के रूप में, कभी धृतराष्ट्र मोसेस और अब्राहम के रूप में, और कभी वो ईसा और मोहम्मद के रूप में, कभी बाप और बाहुल्ला के रूप में, लेकिन वो परमात्मा एक ही है। ये सभी अवतार, इनका जन्म भी हुआ और इनकी मृत्यु भी हुई, तो ये किताबें किसी ऐसे व्यक्ति की लिखी नहीं है जिसका जन्म हुआ हो और जिसकी मृत्यु होती, ये किताबें तो दिव्य है। दिव्य किताब माने इनमें दो बातें हैं, ऑल द रिवील्ड बुक्स ऑफ गॉड आर अनएरिंग एंड कलेक्टेड विजडम, इनमें कोई त्रुटि नहीं है, सारे संसार के सारे विद्वान मिल जाए और भगवद गीता में या त्रिपिटक में या बाइबल में या कुरान में या गुरु ग्रंथ साहब में या किताब एकदस में कोई कमी निकालना चाहे, कोई शब्द जोड़ना चाहे, कोई शब्द घटाना चाहे, नहीं घटा सकते, मैं जोड़ सकते हैं, कॉमा फुल स्टॉप ही नहीं लगा सकते, क्योंकि ये वाणियाँ किसी अवतार की नहीं है, किसी संत और महात्मा की नहीं है, किसी न हिंदू नेता ने गीता लिखी, न बुद्ध के नेता ने ये किताब लिखी, न बाइबल कोई ईसाई नेता की लिखी किताब है, और न कुरान किसी मुसलमान नेता की है, न सिख ने ये गुरु ग्रंथ साहब लिखा है, ये किसी नेताओं की किताबें नहीं है, और न इन अवतारों ने लिखी है, अवतारों को प्राप्त हुई है कहाँ से, दिव्य लोक से, दिव्य लोक एक है परमात्मा से, परमात्मा कितने हैं, एक, इन सबकी आत्मा में जो आत्म तत्व आया एक परमात्मा से आया, और जब इनकी इनके अंदर दिव्य ज्ञान आया एक परमात्मा से आया, और जब इनकी मृत्यु हुई तो शरीर ही रह गए, आत्मा उसी एक परमात्मा में विलीन हो गई, इन सब का परमात्मा एक है। आज जो दूरियां हैं इसका कारण केवल अज्ञान है। दुनिया की एक पार्लियामेंट बनानी है, एक वर्ल्ड की गवर्नमेंट बनानी है, एक वर्ल्ड कोर्ट ऑफ जस्टिस बनाना है, जिससे कि इस दुनिया को बचाया जा सके, टेररिज्म को, आतंकवाद को नियंत्रित किया जा सके, क्योंकि जब तक वर्ल्ड की गवर्नमेंट नहीं होगी तो पुलिस, वर्ल्ड की गवर्नमेंट की पुलिस कहीं भी जाएगी दुनिया में, उसे वीजा पासपोर्ट की जरूरत नहीं होगी, वो अरेस्ट करेगी किसी भी टेररिस्ट को, तो जब तक कि हमारे पास वर्ल्ड की गवर्नमेंट नहीं है तब तक कई देश इस तरह के हैं जो टेररिज्म को बढ़ावा देते हैं, जो आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं, उनको हम नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। एनजीओ का स्टेटस यूनाइटेड नेशंस ने दिया हमें 2014 में, 6 जून 2014 की मीटिंग में उन्होंने डिसाइड किया यूनाइटेड नेशंस ने कि सिटी मार्ट स्कूल को अपना एनजीओ घोषित किया जाए। तो ये वर्ल्ड की बहुत बड़ी चीजें हैं, और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में 5 बच्चों से स्कूल हमने शुरू किया, आज 53,000 बच्चे हैं, कहीं भी दाखिले की जगह नहीं है, इतना रश है हमारे यहाँ। तो ये सब का सब एक ही मतलब से हो रहा है, और वो है कि हम अपने बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं।
स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने वादा ये वादा कर लिया हमने स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने वादा ये वादा कर लिया हमने ला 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 स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने वादा ये वादा कर लिया हमने ये थे सिटी मॉन्टेसोरी स्कूल के संस्थापक प्रबंधक एवं प्रख्यात शिक्षाविद डॉ. जगदीश गांधी, जिनका मानना है आज मानव जाति को जय जगत के नारे को बुलंद करने की आवश्यकता है तथा विश्व में वास्तविक शांति लाने के लिए बच्चे ही सबसे सशक्त माध्यम हैं। डॉ. गांधी द्वारा शिक्षाप्रद आध्यात्मिक बातें इन प्रतिष्ठित चैनलों द्वारा नित्य प्रसारित की जाती हैं तथा रोजाना उनके विचार CMS FM रेडियो 90.4 मेगाहर्ट्ज़ से भी प्रसारित किए जाते हैं। छात्रों, शिक्षकों व अभिभावकों के मार्गदर्शन हेतु डॉ. जगदीश गांधी द्वारा लिखित पुस्तकें साहित्य भारती इंटरनेशनल, न्यूमन ग्रुप, 4C अंसारी रोड, दरियागंज, नई दिल्ली 110002 से प्राप्त की जा सकती हैं। Heal the world with the power of Jai Jagat. City Montessori School since 1959 has been actively working to construct the defenses of peace in the minds of students, for which CMS in the year 2002 was awarded with the UNESCO Prize for Peace Education. A Guinness World Record holder for being the largest city school in terms of number of students enrolled, CMS education revolves around the twin poles of godliness and globalism through four pillars of education, namely universal values, excellence in all things, global understanding, and service to humanity. It is no wonder that City Montessori School's Gomtinagar First Campus has been awarded first prize for academic reputation at All India level by the Education World magazine in its India School Rankings of 2015. It is also awarded first prize for being the best co-ed school in Lucknow as well as in Uttar Pradesh. CMS founder Dr. Jagdish Gandhi has been motivating parents and generations of good and smart children through holding special prayer assemblies and divine education conferences. 54 years ago, I started this school on 1st of July 1959. The kind of education that is being given to the children is only material. But I realized that man has three realities of life. Man is a material being, man is a human being, man is a divine being. He needs a balanced education of all the three realities of life. Therefore, I started this school with a mission to impart a balanced education to the children. Mahatma Gandhi said, "I will not follow the beaten track.
I follow this. I will create my own path. I have created my own path to bring about the change through education. Change the mindset of the children. शिक्षात्मक सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं चिंतन हेतु विश्व एकता सत्संग में आप सभी सपरिवार सादर आमंत्रित हैं।